हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम छत के ऊपर बैठा हुआ हूँ अभी, क्योंकि यहाँ पर धूप आ रही है बहुत, और शाम के बज रहे 5, इसलिए मैं अभी छत के ऊपर बैठा हूँ। यहाँ पर क्योंकि धूप आ रही है इसलिए मैं पेड़ों के नीचे आराम से बैठा हूँ। यहाँ देखिए, ये मैं टीना हटा दिया क्योंकि ये वाला टीना मैं यहाँ पर लगाया था, यहाँ पर लगाया था, इसलिए यहाँ
बंदी